চারটের আগে বা দাদা আপনার অলরেডি ক্যামেরা চলছে ঠিক আছে আপনি নোটেট করছেন আপনার হিসাবে নোটেট করছেন মুখ ঘোরানো দিকে ঠিক আছে आज दिवाली का दूसरा दिन है। आप लोगों ने इसके पिछले वाले व्लॉग में देखा था कि यार मैंने 12-7 पूरा कंप्लीट नहीं कर पाया था, बाकी जितना भी हिस्सा है वो आज कंप्लीट कर लेंगे। उसके साथ साथ नोयाहटी है ठीक है, वहाँ पे भी बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बड़ा काली पूजा होता है, तो वहाँ पे भी जाएंगे। यार यहाँ पे देखो यार लाइट कैसे इधर उधर हो रहा है, यार बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो भाई मैं पहुंच चुका हूं यार 12-7 मोड़ पे, और यहां से एंट्री है 12-7 का। দাদা বলছি যে আগে বাইক যাবে না তাই তো, এখান থেকে বলছি এটা শুধুমাত্র এখান থেকে কতটা হাঁটলে ঠাকুর? এখান থেকে মোটামুটি 10 মিনিট, এখান থেকে ভ্যান পেয়ে যাবেন, ওরা হেলাবর্তল ছেড়ে দেবে পরপরটা। ও সেই ভ্যানে করে হেলাবর্তল? তাহলে বাইক নেওয়ার মানে কি? ও অলিগলিতে যাওয়া যাবে? কোথায় যাবেন আপনি? অলিগলিতে আপনাকে বাইকটা কোথাও রেখে সেখানে ঠাকুর দেখবো পরপর হেঁটে হেঁটে। ঠাকুর দেখবেন কি? হুম এখানেই পার্ক। সেই তো বলছে উনি একটা অটো বা টোটো ধরে যেতে হবে কোথায় একটা, সেখান থেকে ঠাকুর। তাহলে তো সেই ব্যাপারটা কি হচ্ছে? আমাদের কোনো আপত্তি নেই, কিন্তু গাড়ি নিয়ে যেতে দেবে না, যদি পুলিশ ভেহিকেল পাস থাকে তাহলে আপনি। এখানে কোনো রাস্তা নেই ভেতর দিয়ে যাওয়ার মতন, সেটাই আপনি বলে দিন, অনেকটা অনেকটা হেল্প। পাড়ার মধ্যে ঘুরবেন আপনি, কিন্তু মেইন রোডে উঠতে পারবেন না। মেইন রোডে ওঠার দরকার নেই, অলিগলি দিয়ে যদি ওর মুখের কাছেও বাইকটা রাখি। হ্যাঁ রাখার জায়গা পাবেন না আপনি, পার্কিং যে করবেন সেই জায়গা, গাড়ি নিয়ে কোনো যেতে পারবেন না। এবার আপনার ইচ্ছা আপনি কিভাবে যাবেন, চারটের আগে বা দাদা আপনার অলরেডি ক্যামেরা চলছে ঠিক আছে, আপনি নোটেট করছেন আপনার হিসাবে নোটেট করছেন মুখ ঘোরানো দিকে ঠিক আছে, আপনি আপনার হিসাবে সরকারি নিয়ম অনুসারে আপনি একবারও বলেছেন আপনি নো এন্ট্রি ক্রস করেছেন। ওয়াহ পে না তো কোই নো এন্ট্রি থা, না তো ওয়াহ পে কুছ লিখা থা কে বাইক ইহা সে নেই যা সকতা, এসা কুছ ভি নেই লিখা থা ঠিক হ্যায়। অর ওয়াহ সে বহুত সারে বাইকার্স অর আসপাস কে লোক ইয়ার যা ভি রহে থে, তো মুঝে কিয়া পাতা থা নো এন্ট্রি কোনটা? প্রশ্ন করছেন না নো এন্ট্রি কোনটা? প্রশ্ন করছি না, জিজ্ঞাসা করছি। ওখান থেকে নো এন্ট্রি শুরু? ও না স্যার কিছু বললো না তো, মানে স্যার কিছু বললো না ওখানে? আমি পাশ থেকে আসলাম। আপনি হেলমেট খুলে কথা বলুন না। ও আচ্ছা আচ্ছা, না না আমি কি না হেলমেট খুলে দাঁড়াও, আমি ওনার সাথে কথা বলতে চাই। হ্যাঁ হ্যাঁ দাদা বলুন, আমি কথা বলতে চাই। হ্যাঁ হ্যাঁ বলুন, ক্যামেরাটা বন্ধ করুন। না না এমনি অনেকক্ষণ ধরেই চলছে। থাক তাহলে আপনি ওই রাস্তা দিয়ে যেতে পারবেন না, আপনি ওই এখান থেকে হাইটা ঘোরালে বাদিকে যে রাস্তাটা আপনাকে পার্কিং করতে হবে না, পার্কিংটা ম্যান্ডেটরি না, কিন্তু আপনি যেটা ক্রস করেছেন সেটা ভুলভাবে ক্রস করেছেন। ও আচ্ছা, আপনি ওখান থেকে বলেছেন পার্কিং হিসাব করে এখানে ঢুকেছেন। ও আচ্ছা আচ্ছা বুঝতে পেরেছি। ও আচ্ছা আচ্ছা বুঝতে পারি, এটা উত্তর পেলাম না। ওখান থেকে ছোট জায়গা ছিল তো, আপনি ওটা ভুল করেছেন, আপনি তো ওটা আপনার নিজের ভুল। আচ্ছা হ্যাঁ ওটা আপনার নিজের ভুল, সেটা আদার্স আর কোনো আউটসাইড যদি লোকালে কেউ থাকে, লোকাল যদি মানুষ থাকে আশেপাশে গলি গলি না না দাঁড়াও না উনি ওনাকে বুঝিয়ে দিই। तो उसी टाइम पे मुझे समझ में आ गया था यार मुझे यहाँ पे ज़्यादा बहस नहीं करना है ठीक है, इसीलिए यार मैंने ज़्यादा बहस नहीं किया, जो भी बोला बस हाँ हाँ करता रहा, लेकिन उसके बाद भी उनका रिप्लाई ऐसा था नहीं मुझे इनको समझाने दो। यार बिना वजह झमेला किया पता है गाइस, ये चीज़ मुझे बहुत मतलब ख़राब लगता है ठीक है ना,
मतलब पुलिस वाला हो के जिन लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है कि यार लोगों को थोड़ा हेल्प करे, तो वो लोग ऐसे करते हैं यार। तो अब ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है भाई। तो ऐसा कर रहा था कि हेलमेट उतारो, हेलमेट उतारो, नहीं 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 मुझे उसको समझाने दो, समझाने दो, ऐसा बोल रहा था ना, मतलब ऐसा ऐसा मतलब कर रहा था ना कि शायद मुझे मार ही देगा। मैं तो आपके आप लोगों के पास पूरा वीडियो था यार, वीडियो में आप लोग बताओ यार मैं कहाँ पे मिस्टेक किया। पर जो भी बोलो, यहाँ का पुलिस वाला एक भी अच्छा नहीं है भाई। दूसरा एक पुलिस भाई से पूछा, भाई क्या यहाँ पे जा सकते, ये है मेन रोड ठीक है। तो भाई ने बोला कि नहीं भाई यहाँ पे तो नो एंट्री है। फिर यहाँ का जो लोकल लोग है वो बोला कि नहीं जा सकते हो अंदर, अली गली से आप जा सकते हो ठीक है, मतलब समझ रहे। तो ये मैं आ चुका हूँ मेन रोड पे और यहाँ पे बहुत सारा पूजा है, तो एक के बाद एक सारा पूजा हम लोग देखेंगे, घूमेंगे भी। तो देखते हैं कि यहाँ पे आगे कोई पूजा रहता है या फिर पूजा इस साइड में। मुझे इतना लग रहा है कि पूजा इस साइड होगा, तो यहाँ का जो लोकल लोग है यहाँ से थोड़ा पूछ लेते हैं। इस साइड पूजा है या फिर इस साइड पूजा है? इस साइड है ना, तो मैं गलत डायरेक्शन पर आ चुका हूँ। अच्छा शुक्रिया भाई। और गाइस आप लोग ये वीडियो देखो और बताओ यार मैंने कहाँ पे सवाल किया और कितना सवाल किया मैंने। तो यार मैं तो वहाँ का लोकल नहीं हूँ यार, तो मैं अकेला घूमने गया हूँ, तो मैं किसी को जानता भी नहीं हूँ, तो मैं थोड़ा तो सवाल कर सकता हूँ ना पुलिस वालों से कि सर कहाँ से जाए कैसे जाए, तो इसमें गुस्सा होने वाली क्या बात है यार। तो यार रात पूरा बेकार हो गया यार, यहाँ पे आने का कुछ फ़ायदा ही नहीं मिला यार। पुलिस वालों का बिहेवियर इतना ज़्यादा ख़राब था यार आज। लास्ट वाला वीडियो क्लिप ने आपने तो देख ही लिया होगा, मैंने कोई गलत सवाल थोड़ी ना पूछ लिया था भाई। मैंने तो बस इतना ही पूछा, सर आसपास कहाँ पूजा है आप बताओ। मैंने बोला सर थोड़ा डिटेल में अगर बोलोगे तो अच्छा होगा, मतलब कौन सा वाला पूजा सामने है, क्योंकि अगर पूजा अगर 1 किलोमीटर दूर है तो उतना पैदल थोड़ी ना जा सकता हूँ मैं। तो सर बोला कि देखो इधर भी पूजा है, इधर भी पूजा है, मैं ज़्यादा बोलूँगा नहीं, तुमको जिधर पे जाना है जाओ। अरे ये क्या मतलब कोई बात हुआ क्या भाई। सो गाइस अभी सुबह हो चुका है और पूरा देख सकते हो पूरा फॉगी फॉगी सा वेदर है, और अभी से मतलब आज से अभी लग रहा है कि यार ठंड का मौसम अभी आ गया है। बाप रे बाप गाइस ठंड लग रहा है बहुत ज़्यादा भाई। और बॉयज़ रास्ता देखो यार, आगे कुछ नहीं दिख रहा है भाई, पूरा फॉगी सा वेदर है भाई, आगे कुछ नहीं दिख रहा है भाई। ओ भाई यार व्यू को चेक करो यार, वाह यार यार यहाँ पे तो रील शूट करना बनता है भाई, एक रील तो हो जाए यार यहाँ से कम से कम। तो बॉयज ये सारा रील अपलोड होगा मेरा इंस्टाग्राम आईडी पे, मुझे अभी तक आप लोगों ने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो जल्दी जल्दी जाओ इंस्टाग्राम पे फॉलो करो। और इंस्टाग्राम पे मेरा जो इंस्टा आईडी है वो है दुर्लभ कुंडू DURLOV DURLOV_KUNDU, तो जल्दी से जल्दी जाओ यार इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करो। मेरे चैनल पे नए हो तो यार सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। तो अगर आपको ये वाला वीडियो अगर अच्छा लगा है तो यार प्लीज़ यार लाइक कर दो, थोड़ा कमेंट कर दो, और अगर हाँ अगर आपको बुरा भी लग रहा है तो कहाँ पे मैं मिस्टेक कर रहा हूँ, कहाँ पे मैं गलती कर रहा हूँ, वो भी आप कमेंट सेक्शन में
लिख दो यार। पता नहीं यार मेरे वीडियो पे बिल्कुल भी व्यूज़ नहीं आ रहा है यार, एक वीडियो पे 100 से ऊपर व्यूज़ ही नहीं जा रहा है, पता नहीं यार क्यों। तो यार तो चलो यार ब्लॉग को यही पेंड करते हैं और आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट किसी ब्लॉग पे, तब तक के लिए पीस गाइस पीस, चलो।